अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये मेरे हाथ में 30 बोर पिस्टल चैन है। मैं एक आर मॉडल के हैसियत से मेरे 25 साल का तजुर्बा है, अल्लाह का फजल है। आप अगर आपको पिस्टल चेंबर करना है तो आप इसको जो है इस तरह करना है। कुछ लोग जो हैं वो इस तरह करके फिर जो है ऐसे ऐसे धीरे धीरे छोड़ते हैं, जिसकी वजह से पिस्टल जो है पूरे तरीके से जो है गोली को उठाता नहीं। बिल्कुल आप देख सकते हैं इस तरह। तो ये चेंबर करने का तरीका बिल्कुल गलत है। अगर आपको करना है तो इसको फ़ौरन करना है, एक शॉट में इसको छोड़ देना है। ऐसे एक ही साथ इस तरह करना है।